दोस्तों अक्सर आपने गौर किया होगा कि अगर आपके पास बैठा हुआ व्यक्ति हाफी जमाई या यान कर रहा होता है तो आपको भी हाफी आने लगते हैं, बल्कि आप थके हुए नहीं होते हो। फिर भी आखिर ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे हमारे ब्रेन का वायरिंग और ह्यूमन साइकोलॉजी रिस्पॉन्सिबल है। जब कभी भी हम लोगों के आसपास कोई रिलैक्स कर रहा होता है और बहुत शांति होता है, तब हमारा ब्रेन भी रिलैक्स करना स्टार्ट कर देता है। वैसे तो यान हाफी हमें तभी आती है जब हमारे बॉडी में ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। दोस्तों क्या आपको इससे पहले तक ये साइकोलॉजिकल फैक्ट पता था या नहीं? नीचे कमेंट करें। इसी तरह के अमेजिंग साइकोलॉजिकल फैक्ट्स के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ड्यूरो फैक्ट्स को। सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो।